हे गाइस, गुड इवनिंग, वेलकम बैक टू माय व्लॉग। तो आप लोग कैसे हो? आई होप आप अच्छे होंगे। तो दोस्तों, मेरा आज सपना पूरा हो गया है। मैं CPU लेकर आ चुका हूं और यहां पर आप मॉनिटर देख सकते हैं। मॉनिटर भी मेरा आ चुका है। ठीक, ये सब आप लोगों का प्यार और सपोर्ट है। थोड़ी बहुत मुझे घर से मदद लेनी पड़ी है, ठीक है। और जैसे कि ये आप यहाँ पर CPU देख रहे हैं, मैंने कितने में इसको बिल्ड करवाया, कितने में मैंने इसको परचेस किया है। ठीक, मैं आपको सारी बातें डिटेल के साथ बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, मैं इस CPU की अनबॉक्सिंग करूँगा और मैं आपको दिखाता रहूँगा। आपको क्या करना, इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखना। इस वीडियो को आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। काफ़ी मज़ा आने वाला, इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक आपको देखना होगा। बिल्कुल रेडी हो जाएगी, तब तक मैं आपको वीडियो में दिखाता रहूँगा, ठीक है। तो दोस्तों, मैं बात करता हूँ, ये जो मैंने CPU इसको बिल्ड करवाया है, ये काफ़ी अच्छा मेरी बजट के हिसाब से है, ठीक है। जैसे कि आपके पास जितना बजट, आप उस हिसाब से इसको बिल्ड करवा सकते हैं CPU अपना, ठीक है। तो दोस्तों, मैंने CPU एडिटिंग के लिए और गेमिंग के लिए बिल्ड करवाया। मैंने इसमें ग्राफिक कार्ड लगवाया, SSD लगवाया है और 8GB रैम है और अदर चीज़ें, बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो अच्छी क्वालिटी में मैंने इसमें लगवाई हैं अपने हिसाब से, ठीक है। आपके पास अगर ज़्यादा बजट है तो आप इससे अच्छा भी बना सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर मेरा जो मॉनिटर है वो है 22 इंची का है और 22 इंच का है और ये हमको पड़ा था 15,000 में। और जो मेरा ये CPU है, ये हमको 50,000 में रेडी हो पाया था, ठीक है, रेडी हो पाया है। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को करते हैं स्टार्ट।